तो फाइनली गाइस आज हम करने वाले हमारे स्पेशल रूबिक्स क्यूब यानी कि 3x3 रूबिक्स क्यूब को अंडर 30 सेकेंड में ट्राई करूंगा। ठीक है, तो सबसे पहले देखो सिर्फ पूरा अनस्क्रैम्बल क्यूब है। चलो फिर ट्राई करते हैं। तो मैं सबसे पहले पेयर बनाता हूँ इसका। चलो प्लस तो बन गया। अब बचे कॉर्नर पीस को भी हम लोग को मैच करना पड़ेगा। एक कॉर्नर पीस मिल गया, एक लग गया, सेकेंड में मिल गया गाइस, सेकेंड भी लग गया। अब बचा थर्ड और फोर्थ, थर्ड भी लग गया। अब बचा फोर्थ, हम इसे भी मैच कर लेते हैं। ये भी हो गया। अब बचे लास्ट लेयर। ठीक है, अब ये बचा लास्ट लेयर का लास्ट फॉर्मूला। मेरे को लगता है इससे सॉल्व होना चाहिए और ये फाइनली हो गया सॉल्व। ठीक है, अगर आपको सीखना है इसे पूरा का पूरा सॉल्व करना तो जल्द से चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को करो लाइक। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।